शाम के खाने की तैयारी हो रही है। मैं बनाने जा रही हूँ चना की दाल। यहाँ प्याज वगैरह मैं काट रही हूँ और देख सकते हैं कि अभी सुबह का इतना खाना बचा हुआ है। पूरी है, चावल है और यहाँ आलू सोयाबीन का सब्ज़ी है जो मैंने सुबह बनाया था। खाना आज ज़्यादा बच गया है तो बस ये मैं चना का दाल बनाऊँगी और साथ में बनाऊँगी लिट्टी। चना की दाल के साथ लिट्टी बनाऊँगी और टमाटर को मैंने भूनने के लिए रख दिया है। इसका मैं बनाऊँगी चोखा। यह शाम का एक छोटा सा मिनी ब्लॉग है। आप लोग को कैसा लगा? आप लोग वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। राधे राधे, धन्यवाद।